ये अपना लगाया है वाईफाई फाइबर एक्टिवेट केबल है ये नेट के लिए। अब इसको अपन कनेक्शन करते हैं। ये अपने BSNL का फाइबर नेट लगाया है। ये अब उसको इंस्टॉल किया है। अब इसकी देखते हैं स्पीड कितनी है इसकी। ये अभी चालू हो गया है। हाँ। ठीक है, अभी आप स्पीड चेक कर लो कितनी स्पीड आ रही है। मेरी तरफ से फाइनल है। ठीक है।